फ्रेंड्स, वेलकम टू प्रणालीज रेसिपीज। आज हम बनाने वाले हैं बॉर्बन बिस्किट से केक बनाने वाले हैं। तो ये सादी सिंपल रेसिपी है। तो पहले क्या करना है कि मेरे पास ये जो बॉर्बन का बिस्किट का पूरा पैकेट है वो मैं पहले इसको मैंने यहाँ पे मिक्सर लिया है। तो इसके अंदर हम लोग पैकेट डालने वाले हैं। पूरा इसको पूरा बारीक करके लेते हैं पूरा मिक्सर में। अभी मैंने ये पूरी पाउडर बना के ली है बिस्किट की। अभी मैं इसके अंदर 2 स्पून ऑयल डालूंगी। फिर इसमें बेकिंग पाउडर डालना है। अगर आपके पास इनो है तो आप इनो डाल सकते हो, लेकिन यहाँ पे मैंने बेकिंग पाउडर है वो यूज़ की है। फिर इसके अंदर मैं हाफ कप मिल्क डालूंगी। और फिर हम लोग इसको अभी पूरा रेडी है हमारा बैटर। तो अभी नेक्स्ट क्या करते हैं, क्योंकि हम लोग माइक्रोवेव में करने वाले हैं तो आप कौन सा भी कांच का डिब्बा लीजिए, नहीं तो प्लास्टिक का नहीं लेना है। लेकिन आपके पास कौन सा भी शेप का हो तो खाली कांच का ही लेना है। और इसके अंदर ये जो बटर है ये मैं बटर नाइफ से पूरा लगा के लेती हूँ, फिर चिपकेगा नहीं नीचे, तो पूरा लगाना है। तो अभी मैं ये पूरा बैटर है मैं इसके अंदर डालूंगी। थोड़ी उसके अभी हिला के लेवल करते हैं, थोड़ा सा डेकोरेशन करते हैं, ज़्यादा नहीं। तो मेरे पास यहाँ पे थोड़े से स्प्रिंकल्स है तो वो मैं ऊपर से डालती हूँ, क्योंकि थोड़ा अट्रैक्टिव नहीं दिखा तो बच्चे हाथ भी नहीं लगाते, इसलिए इसको थोड़ा सा डेकोरेट करते तो अच्छा दिखेगा। अभी क्रिसमस आ रहा है तो केक तो होना ही चाहिए घर पे। तो ये सिंपल सी रेसिपी है। अभी यहाँ पे ये थोड़े से सिल्वर कलर के हैं स्प्रिंकल्स, तो मैं वो भी डालती हूँ यहाँ पे, थोड़ा अच्छा दिखेगा। चलिए अभी मैं इसको माइक्रोवेव करती हूँ 6 मिनट के लिए। मैंने पूरा 6 मिनट माइक्रोवेव किया था तो अभी पूरा स्पंजी हो गया है। तो हम लोग चेक करते अंदर से पका है कि नहीं। अंदर से गीला नहीं है, मीन्स पूरी तरह से पक गया है। तो अभी उसको थोड़ा ठंडा होने देते हैं, क्योंकि अगर हम लोग ऐसे ही निकालेंगे तो फिर वो टूट जाएगा। तो हम लोग को टूटा हुआ केक नहीं चाहिए, तो इसलिए हम लोग थोड़ा वेट करते हैं। ठंडा होने के बाद ये खुद ही फिर निकल आएगा अच्छे से। अभी ये हमारा पूरा ठंडा हुआ है। अभी हम लोग इसको निकाल के लेते हैं। जब ठंडा होता है तो आसानी से निकलता है वो साइड से, तो कहाँ पे भी ब्रेक नहीं होगा। तो इसको मैं निकाल के लेती हूँ पूरा। इसको ऐसे उल्टा करते हैं। देखिए, वेरी सिंपल, वेरी इजी, 6 मिनट में बनता है ये चॉकलेट बॉर्बन बिस्किट का चॉकलेट केक। आप कौन से भी बिस्किट ले सकते हो। आप ओरियो लीजिए, आप मारी बिस्किट लीजिए, आप कौन से भी बिस्किट ले सकते हो। देखिए कितना मस्त बना है, एकदम सिंपल प्रोसीजर है ये। क्रिसमस आ रहा है अभी तो केक तो बनता ही है, तो फटाफट क्यों ना बिस्किट का ही, कौन से भी बिस्किट का ही केक बनाइए। ऑयल तो घर में रहता ही है, बेकिंग पाउडर भी रहता है, बेकिंग सोडा डालिए, इनो डालिए नहीं तो। और फिर अगर आपको बिस्किट यूज़ नहीं करना है तो प्लेन फ्लोर और कोका पाउडर लीजिए, शुगर लीजिए। वेरी सिंपल है ये। ब्राउनीज भी ऐसे ही बनती है।
जो ब्राउनीज रहती है चॉकलेट की, केक की, वो भी ऐसी ही बनती है। कितना स्पंजी और कितना सॉफ्ट हुआ है हमारा केक, देखिए, वाव। सो चलिए, अभी क्रिसमस आ रहा है तो क्रिसमस में एक मस्त एकदम बोरबॉन बिस्किट की चॉकलेट की रेसिपी बनाइए और मुझे जल्दी से कमेंट कीजिए कि कैसे बना है आपका बोरबॉन बिस्किट का चॉकलेट केक। सो थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। बाय बाय। मेरी क्रिसमस फॉर एवरीवन।